ओके, तो फ्लिपकार्ट से पहला बॉक्स आ गया है इस सेल का। अभी बिग सेविंग डेज चल रहे हैं फ्लिपकार्ट पे और अमेजोन पे प्राइम डेज चल रहे हैं। 23 से स्टार्ट हुए हैं और वो 27 तक जाएंगे फ्लिपकार्ट पे, और अमेजोन पे 2 ही दिन का है, लेकिन वो डेफिनेटली एक्सटेंड करेंगे किसी बहाने से कि कस्टमर ने पूछा और हमने एक्सटेंड कर दिया वगैरह करके। ठीक है, ये कुछ नहीं होता, ये ऐसे ब्रांड वैल्यू बढ़ाने का तरीका होता है और कस्टमर से कनेक्ट बढ़ाने का। तो प्राइम तो है नहीं, लेकिन फ्लिपकार्ट प्लस तो फ्री में मिल जाता है, सिर्फ सुपर कॉइन इकट्ठा करने होते हैं। सबको ही मिल गया होगा, स्टूडेंट्स को तो और पहले फ्री में ही दे रहे थे, बांट रहे थे। ठीक है, तो आज वाला प्रोडक्ट देखेंगे और इसके बारे में सेल प्राइस, असली में क्या बेनिफिट है, बेस्ट है अपनी रेंज में या नहीं, अमेजोन पे आपको क्या डील मिलती है, क्योंकि डील्स तो आप देख ही सकते हो, बस बाई नहीं कर सकते हो क्योंकि पहले ज्वाइन नाउ ज्वाइन प्राइम का ऑप्शन आता है। ठीक है, तो वो सब बात करेंगे। मेरी एक्सपेक्टेशन से थोड़ा जल्दी डिलीवरी आ गई। ठीक है, तो ये देख लो, ये है पोट्रॉनिक्स के साउंड ड्रम 1 10 वॉट के TWS फंक्शन को सपोर्ट करते हुए पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। TWS फंक्शन क्या होती है, तो अगर आप 2 सिमिलर स्पीकर खरीदोगे तो उन दोनों को साथ में कनेक्ट करके यूज कर सकते हो। बाकी देखते हैं डब्बे पे और क्या क्या मेंशन्ड है। ठीक है, इस तरफ डिजाइन दिखाया हुआ है, ऊपर में ऐसा मेश टाइप का है और ये ऐसा ये है। एको वगैरह अगर देखा होगा तो वैसे ही ऊपर में मेश है और ये रबराइज्ड है। सिंपली लाउड एंड क्लियर इधर मेंशन्ड है। 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। पैकेजिंग ठीक है, लेकिन ये लग रहा है ऐसे, देख रहे हो, थोड़ा सा फ्लिमजी है। पोट्रॉनिक साउंड ड्रम 1 और ये प्रोडक्ट नंबर होगा 1288। ब्लैक कलर में है। ब्लैक कलर्स की भी बात करेंगे जल्दी, क्योंकि वो भी डील के लिए इंपॉर्टेंट है, कभी कभी आप गलती कर देते हो। MRP 2499 मेंशन्ड है, लेकिन वैसा कोई सीन नहीं है। इंपोर्ट 11 नवंबर 2021 में ही आ गया था, ये आके पता नहीं क्या कर रहा था, दिल्ली में आया हुआ था। ठीक है, अब आ जाते हैं इंपॉर्टेंट पे। लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.0, तो ये 2021 लॉन्च है, इसलिए उस टाइम तो 5.0 ही लेटेस्ट था। TWS फंक्शन है, मैं समझा चुका हूँ। USB पेन ड्राइव फंक्शनैलिटी सपोर्ट करता है। हैंड्स फ्री कॉलिंग है, मतलब इसमें माइक भी है स्पीकर में, तो आप अपने कॉल्स भी ले सकते हो। इनबिल्ट रेडियो FM है, FM को डायरेक्टली सुन सकते हो। 2000 mAh की बैटरी है। 2000 mAh की बैटरी स्पीकर के लिए काफ़ी हो गई और 10 वाट के लिए भी सही है। Type-C चार्जिंग है और 8 to 10 आवर प्लेबैक टाइम है विथ 60 to 70% वॉल्यूम। ये हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो भी स्मार्ट वॉचेज, ईयरबड्स, जो भी मेंशन रहता है ना बैटरी लाइफ, वो हमेशा किसी एक फिक्स वॉल्यूम पे उसको टेस्ट करते हैं लैब कंडीशन में, तो इसीलिए 60 to 70% वॉल्यूम में आपको उतना प्लेबैक मिलेगा। वॉल्यूम ज़्यादा करोगे तो कम मिलेगा, वॉल्यूम कम करोगे तो ज़्यादा मिलेगा। और ये Type-C चार्जिंग इस रेंज में, अभी प्राइस की भी बात करेंगे और डील्स की, इस रेंज में Type-C चार्जिंग नहीं देखने को मिल रही है। ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह में अभी भी काफ़ी कम है ये। ठीक है, ये पड़ा मुझे 1000 रुपये का, 1000 का। ठीक है, और मैंने पोस्ट भी डाल दिया था और वीडियो भी डाल दी थी कि बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर अंडर 1000 जो भी चल रहा है। 1000 का कैसे मिला, देखो 1099 तो इसकी प्राइस है और मतलब सेल प्राइस है। ब्लैक कलर की, ऑरेंज की और ग्रीन की। ब्लू की थोड़ी सी ज़्यादा है, क्योंकि हो सकता है ब्लू का स्टॉक नहीं हो। ब्लू ही असल में सबसे सही लग रहा था, मेरा भी ब्लू लेने का ही मन था। उसके बाद 50 रुपये का पेटीएम पे आपको कैशबैक मिलेगा। पेटीएम वॉलेट पे, UPI से पेमेंट मत कर देना, 0 रुपये मिलेंगे। पेटीएम वॉलेट से पेमेंट करना। और सुपर कॉइन, कुछ सुपर कॉइन तो आपके बचे ही होंगे, नहीं बचे तो आप गेम्स खेल के जमा कर सकते हो। ठीक है, सुपर कॉइन लग जाएंगे 50, तो ओवरऑल 100 रुपीज़ ऑफ हो गए। तो 1099 से 100 ऑफ करो, 999 की प्राइस पे आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, ऊपर खोलते ही Type-C केबल मिल जाती है। ठीक है, कोई पैकिंग वैकिंग कुछ नहीं। ये यूज़र गाइड है, कनेक्शन का होगा। एक चीज़, इसको तुरंत मत फेंक देना, क्योंकि TWS में कैसे कनेक्ट करते हैं, मान लो आपने बाद में लिया, क्योंकि ये Type-C है तो थोड़ी सी लॉन्जिविटी तो बढ़ जाएगी। तो मान लो आपने बाद में लिया, तो TWS में कैसे कनेक्ट करते हैं ये देखने के लिए मैं भी इसको रख रहा हूँ। ठीक है, इसके अलावा आपको ये QR कोड मिल जाएगा वारंटी के लिए, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और फिर अंदर डब्बे में ये बहुत ही अलग तरह से पैक्ड है, खुल जाते हैं।
और फिर अंदर डब्बे में ये स्पीकर रखा हुआ मिल रहा है। ठीक है, काफी ज्यादा पैकेट है। ये देखो, ये काफी सही लग रहा है। पहली बात तो पूरा रबराइज्ड फील आ रहा है इसका। ठीक है, यहाँ पे सारे कंट्रोल्स हैं, पावर ऑन ऑफ है, वॉल्यूम प्लस माइनस है, और ये प्ले पॉज का बटन है। ये देख लो, सुन पा रहे हो, मेटल की ग्रिल है, अंदर आपको स्पीकर भी दिख रहा है 10 वॉट का। ठीक है, 5 वोल्ट 1 एम्प पे इसको चार्ज करना रिकमेंडेड है। आप ज़्यादा पे भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार्जिंग पोर्ट अगर ढूंढे तो ये फ्लैप में बंद है, तो ये बेटर है। वाटर का भी आपको कोई ये नहीं रहेगा। ठीक है, यहाँ पे देख लो, ये ए टाइप पोर्ट क्यों है, ताकि आप अपनी पेन ड्राइव वगैरह लगा के भी गाने प्ले कर सको, और ये टाइप सी पोर्ट है। एक जो आपको नेगेटिव पॉइंट अभी इसमें मिसिंग दिख गया होगा वो है कि इसमें ऑक्स का इनपुट आपको नहीं मिल रहा है। ऑक्स केबल आप लगा के अगर प्ले करने का सोचे थे तो नहीं, सिर्फ और सिर्फ ब्लूटूथ से ही ये प्ले होगा। ठीक है, कनेक्ट करके देखें। ऑन करते हैं पहले इसको प्रेस करके। Power on. Get ready to pair to the future. Bluetooth mode. Your device is ready to pair. ब्लूटूथ ऑन कर लिया है। मेरे 255 नियो डीजो वायरलेस पावर और रोम फोन से ये कनेक्टेड है। पेयर न्यू डिवाइस पे क्लिक करेंगे, साउंड ड्रम 1 आ गया। ठीक है, ये मेरा फोन है, फोन से रिकॉर्डिंग हो रही है। साउंड ड्रम 1, पेयर। You are now connected to your SoundDrum 1. आवाज सुन पा रहे हो? यहां पे आपको ये दिख रही है इंडिकेशन ब्लू लाइट की। अच्छा, कुछ प्ले करते हैं, फिर वॉल्यूम प्लस माइनस देखेंगे, कंट्रोल्स देखेंगे। तो क्या प्ले करें? Monsoon invites various problems. Trust Crocin 650. Starts relieving in 5 minutes. A car in today's world is an extension of your lifestyle. प्रेस एंड होल्ड करना होता है। ठीक है, प्रेस एंड होल्ड करोगे तो वॉल्यूम डाउन हो जाएगी। ये सिर्फ 40% वॉल्यूम पे था। ठीक है, तो यही है, आप अभी भी चेकआउट कर सकते हो। ये है बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर, सिंपल से रीजन है। देखो करते हैं, FM मोड मिल जाता है, टाइप सी चार्जिंग है, पोर्टेबल है, TWS फंक्शनैलिटी है। ठीक है, ऑक्स एक होता तो ये ऐसा कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि कुछ लोग ऑक्स पे सुनना पसंद करते हैं। LED इंडिकेशन दिए हुए हैं, किसी किसी को ये हो जाता है, तो LED इंडिकेशन देख लो कि जब फुली चार्ज होगा तो LED ऑफ हो जाएगी, चार्जिंग के टाइम रेड लाइट जलेगी, पेयरिंग मोड में ब्लू ब्लिंक करेगी, और वर्किंग मोड जब होगा तो ब्लू लाइट जलती रहेगी, जैसे कि अभी जली हुई है। या आप ब्लूटूथ में कनेक्ट करो, या USB कनेक्ट करो, या रेडियो पे सुनो। TWS फंक्शनैलिटी के लिए मैं जो बोल रहा था ये देख लो। ठीक है, दोनों का ही आपको ऑन करना है ब्लूटूथ में। प्ले पॉज बटन किसी एक स्पीकर का देर तक प्रेस करना है। ठीक है, और दोनों फिर आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। आपको एक प्रॉम्प्ट आ जाएगा, उसके बाद आप अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करो, और जैसे ही आपको डिस्कनेक्ट करना हो TWS फंक्शनैलिटी से, मतलब दोनों स्पीकर को अलग अलग यूज करना हो, तो फिर से आप इसको 3 सेकंड तक प्रेस करो। प्ले पॉज बटन ये वाला है। ठीक है, ट्रायंगल जो है, और वो सही हो जाएगा।